बंगाल के बाद असम पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी। गुवाहाटी में एयरपोर्ट का किया उद्घाटन। बोले, कांग्रेस ने पूर्वोत्तर के साथ किया अन्याय, घुसपैठियों को बचाने में जुटा विपक्ष। जी राम जी बिल पर शिवराज सिंह चौहान का बड़ा बयान। बोले, बंगाल और पंजाब जैसे राज्यों में मनरेगा में भ्रष्टाचार, नया बिल विकसित भारत की रखेगा नींव। आप लोग चाहते हैं कि हर किसी की जुबान पे जी राम जी आ जाए, उसका शॉर्ट फॉर्म अगर जी राम जी हो गया तो इसमें दिक्कत क्या है, आपत्ति क्या? जानबूझ के राम के नाम से आप लोगों को भी मजा आता है चिढ़ाने में एक वर्ग को। किसी को चिढ़ क्यों होती है? राहुल गांधी के जर्मनी दौरे पर बीजेपी का हमला। कहा, विदेश जाकर भारत विरोधियों से मिल रहे राहुल। जॉर्ज सोरोस से संबंध पर भी सवाल। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।